हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है अभिदे के एंड वेलकम टू टेक्सोर। ओके, क्या आपके आईफोन में किसी भी डिवाइस में आवाज नहीं आ रही है, चाहे कॉल पे बात करने पर या यूट्यूब पे वीडियो देखने पर? इस वीडियो में हम इसको ठीक करेंगे। यहां पर मैं आपको 4 से 5 तरीके बताऊंगा जिससे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो सबसे पहला तरीका, आप एक बार अपने फोन में देख लें कहीं साइलेंट मोड तो नहीं लगा हुआ है। आईफोन में, हर आईफोन में ये स्विच होता है वॉल्यूम का साइलेंट करने के लिए। तो अगर ये नीचे की तरफ है, इसका मतलब फोन साइलेंट में है और इससे आवाज नहीं आएगी। तो हमेशा इसे आप ऊपर रखें और यहां पर साइलेंट मोड ऑफ लिखकर आना चाहिए। तो ये पहला तरीका हो गया। हर तरीके के बाद आप एक बार चेक कर लें कि आपकी साउंड की प्रॉब्लम सही हुई है या फिर नहीं। ठीक है। अब दूसरा तरीका, रीस्टार्ट योर फोन। तो बहुत बार अगर आपके फोन में ये स्पीकर से या फिर इस स्पीकर से आवाज नहीं आती है, तो इसका रीजन होता है कि कोई एक टेम्पररी ग्लिच हो। तो बस आप अपने फोन को रीस्टार्ट कर दें एक बार। तो उसके लिए आईफोन में थोड़ा सा रीस्टार्ट करने का प्रोसेस अलग होता है। बटन से भी आप कर सकते हैं, बट वो थोड़ा सा डिफिकल्ट मेथड है। मैं आपको सेटिंग्स में जाकर रीस्टार्ट करना बताऊंगा। तो आप फोन की सेटिंग्स में चले जाएं। इसके बाद यहां पर आप एक्सेसिबिलिटी के ऑप्शन पे चले जाएं। अब आपको यहां पर टच के ऑप्शन पे जाना है। यहां पर असिस्टिव टच पे क्लिक कर लें और यहां से असिस्टिव टच ऑन कर लें। जैसे ही ऑन करते हैं तो यहां पर असिस्टिव टच आ जाएगा। इस पे क्लिक करें, डिवाइस पे क्लिक करें और यहां पर नीचे आपको मोर का ऑप्शन दिख रहा होगा, इस पे क्लिक करें। यहां आप देख सकते हैं रीस्टार्ट। तो रीस्टार्ट पे यहां पर क्लिक कर दें और यहां से अपने फोन को रीस्टार्ट कर लें। मैं नहीं कर रहा हूं, बट आप रीस्टार्ट कर लें। रीस्टार्ट होने के बाद आप वापस से चेक करें आपकी जो प्रॉब्लम थी वो सॉल्व हुई है साउंड की या फिर नहीं। तरीका नंबर 3, बहुत बार क्या होता है कि हमें ध्यान नहीं होता और हमारे फोन से ब्लूटूथ या हेडफोन कनेक्ट होता है, जिसकी वजह से हमें आवाज फोन में नहीं आती है, फोन के स्पीकर से नहीं आती है। तो आपको क्या करना है, यहां से नीचे लाना है अपने नोटिफिकेशन बार को और देख लेना है कहीं इस तरीके से ब्लूटूथ ऑन तो नहीं है या कोई दूसरा ब्लूटूथ डिवाइस आपके फोन से कनेक्ट तो नहीं है। आप ब्लूटूथ ऑफ रखें, ये मेक श्योर कर लें। ठीक है। मेथड नंबर 4, क्लीन द स्पीकर पोर्ट्स। देखिए, आप एक ब्रश ले ले, जो भी आप टूथ ब्रश हो गया या कोई भी ब्रश हो गया, उससे क्लीन कर ले अपने पोर्ट को। ये स्पीकर है आपका, इसमें बहुत बार डस्ट जमा हो जाती है। हो सकता है डस्ट जमा हो गई हो, तो आप पोर्ट को क्लीन कर ले ब्रश से एंड उसके बाद आप चेक करें आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हुई है या फिर नहीं। सबसे एंड में ये प्रॉब्लम मेरे साथ हुई थी और मैंने इसी तरीके से इस प्रॉब्लम को सॉल्व किया था। मैं YouTube पे वीडियोस देखता था तो मुझे आवाज़ ही नहीं आती थी, कोई सॉन्ग लगाता था तो कोई आवाज़ ही नहीं आती थी, स्पीकर से कोई आवाज़ नहीं आती थी। तो मैंने ये तरीका ट्राई किया, रीसेट ऑल सेटिंग्स। तो उसके लिए आप अपने फ़ोन की सेटिंग्स में जाएं। ठीक है। जनरल के ऑप्शन पे जाएं, नीचे की तरफ जाएं, आपको ट्रांसफर और रीसेट का आईफोन का ऑप्शन दिख रहा होगा, इस पे क्लिक करें। डरिए मत, कोई भी आपका डेटा डिलीट नहीं होगा, बेफिक्र रहिए। और इसके बाद यहां पर रीसेट के ऑप्शन पे क्लिक करें। यहां पर आपको दिखाई देगा सबसे ऊपर रीसेट ऑल सेटिंग्स, तो इस पे आप क्लिक कर दें। रीसेट ऑल सेटिंग्स पे आप क्लिक करेंगे तो जो भी आपकी गलत सेटिंग्स होगी, कुछ ग्लिच होगा, कुछ बग होगा, आपने कुछ गलत परमिशन दी होंगी, उसकी वजह से भी साउंड में प्रॉब्लम होती है। तो आप यहां से रीसेट ऑल सेटिंग कर दें, वो सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। और ये करने के बाद आप एक और बार अपने फ़ोन को बंद करके चालू कर लें या खुद भी फ़ोन रिबूट होता है।
तो इसके बाद आपकी प्रॉब्लम स्पीकर की डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगी, आपकी आवाज़ आएगी। और मैं आपको एक बात बता दूं, अगर आपके फ़ोन में किसी तरीके से पानी चला गया है, आपका फ़ोन कहीं गिरा है और सब कुछ प्रॉपर है, कुछ ख़राब नहीं हुआ है, मतलब टूटा नहीं है, तो आप जा सकते हैं सर्विस सेंटर। अगर आपका फ़ोन वारंटी में होगा तो सर्विस सेंटर वाले उसे फ्री में बना के दे देंगे आपके स्पीकर में, जो अगर प्रॉब्लम होगी, हार्डवेयर की प्रॉब्लम होगी तो उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आई हो तो टेक्सोर को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।